नमस्कार। ठंड में सर्दी जुकाम अक्सर सबको हो जाता है। तो सर्दी जुकाम में मेरी दादी बनाया करती थी इस तरीके का दूध। तो आज मैं आपको वो रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो इसके लिए मैंने आधा लीटर ये फुल क्रीम दूध ले लिया है। दूध में अच्छा उबाल आ जाएगा। इसको मतलब उबाल आने के बाद भी 5-6 मिनट तक पकाएंगे। दूध उबल रहा है, तब तक हम मसाले देख लेते हैं। तो ये देखिए, मसाले में मैंने 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और ये गुड़, चीनी नहीं डालेंगे, इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ क्योंकि मेरी दादी जैसे बनाती थी मैं आपको वैसे ही बताऊँगी। और ये काजू लिया है, ये बादाम और ये नारियल, सूखा नारियल और ये सोंठ। सोंठ तो आपको ऐसे ही मार्केट में मिल जाएगा, कहीं से भी सोंठ का पाउडर ले लीजिए या तो साबुत सोंठ। मैं तो ऐसे साबुत सोंठ ही लाती हूँ। और ठंडी में अक्सर मैं ऐसे ही दूध बनाती हूँ। सर्दी जुकाम हो या हल्का फुल्का बॉडी पेन वगैरह हो, उसमें ये दूध बना के आप लीजिए, बहुत फ़ायदेमंद है ये दूध। तो इन सब चीज़ों को हम मिक्सी के जार में पेस्ट बना लेंगे। तो सबसे पहले ये जो सोंठ है ना, इसको थोड़ा सा हम कूट लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा हार्ड है, तो मैं इसको कूट के ही पीसती हूँ। तो ये देखिए, मैंने ऐसे आराम से ये इसको डाल देंगे। तो इसमें नारियल, आप अगर और ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। और हल्दी पाउडर को दूध में, और ये जो मैंने ये गुड़ लिया है, इसकी जगह आप चीनी ले सकते हैं, लेकिन गुड़ ज़्यादा अच्छा होता है हेल्थ के लिए भी। तो गुड़ हम लास्ट में डालेंगे। इसको इतना ही 2 चम्मच पानी डाल के इसको हम पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए, मैंने पेस्ट बना लिया। 2 चम्मच पानी मैंने और डाल दिया है। थोड़ा सा हल्का सा दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल बारीक नहीं होना चाहिए। देखिए, तो दूध हमारा उबल रहा है। ये जो हमने हल्दी लिया था, अब इसको दूध में डाल के हम इसको 2 से 3 मिनट हम लो फ्लेम पे उबालेंगे। दूध जब अच्छे से पक जाएगा, उसके बाद जो हमने मसाला तैयार किया है उसको डाल देंगे। तो दूध को उबलते हुए पूरे 3 से 4 मिनट हो गया। देखिए, हमारा दूध अच्छे से पक चुका है। तो ये जो हमने पेस्ट बनाया था, इसको मैंने आधे लीटर दूध लिया है, तो केवल 2 चम्मच ही डालेंगे और ये मैंने बचा लिया है। ऐसे आप मतलब थोड़ा सा तो मिक्सी का जार नहीं पेस्ट तैयार करेगा, इसीलिए मैंने रख लिया। 2-3 दिन तक वो चलेगा। फ्रीज में उसको स्टोर करके रख दीजिए। अब इसको डालने के बाद दूध को हम 2 से 3 मिनट और पकाएंगे। जितना आप पकाएंगे उतना ही अच्छा होगा, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको पेस्ट को मैं स्टोर करके फ्रीज में रख दूँगी। जुकाम खांसी में आप 2 से 3 दिन तक ऐसे दूध बना के पी लीजिए, आपका सर्दी जुकाम यूँ भाग जाएगा। गुड़ जो है वो हम बिल्कुल लास्ट में डालेंगे। वीडियो पूरा लास्ट तक देखेंगे, तब आपको पूरा दूध मतलब प्रोसेस क्या है समझ में आएगा। मेरी दादी मुझे हमेशा ऐसे पिलाती थी, तो मैं सर्दियों में अक्सर मैं अपने लिए, बच्चों के लिए और अपने हस्बैंड के लिए हमेशा बनाती हूँ। अगर आप इसमें चीनी डालना चाहते हैं तो चीनी भी डाल दीजिए, लेकिन चीनी आप इसी समय डाल दीजिए, चीनी भी पक जाएगा। गुड़ को हम उबलते हुए दूध में नहीं डाल सकते क्योंकि गुड़ डालने से दूध फट जाता है। तो इसको जब गैस ऑफ करेंगे उसके बाद हम गुड़ डाल देंगे। गरम गरम दूध में क्या है, गुड़ अच्छे से घुल जाएगा। तो जब तक गैस जलेगा, जब तक हम इसमें गुड़ नहीं डालेंगे। तो देखिए, हमारा तब दूध जो है पक के तैयार है।
तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद जो हमने ये गुड़ लिया था, गुड़ अब इसको डाल देंगे और डाल के इसको दूध को ढक देंगे 5 मिनट के लिए। बस 5 मिनट बाद मेरा गुड़ घुल जाएगा और हमारा दूध बन के तैयार है। तो हमारा गुड़ जो है घुल चुका है, दूध बन के तैयार है। कैसी लगी मेरी वीडियो ज़रूर बताइएगा और मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।